अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। और जैसा कि आपको पता है, लाहौर में बारिश हो रही है। ठीक है, ये इतनी ज़्यादा तो नहीं, बट हनेर वगैरह काफ़ी ज़्यादा है, आंधी वगैरह काफ़ी ज़्यादा आई है। अभी भी ये देखें, दरख्त है हमारे घर के साथ, तो उधर अभी भी छाँ छाँ की आवाज़ें आ रही है। सामने देखें, सारे खेत हैं और खेतों में तो पता चलता है, आपको आवाज़ भी आ रही होगी। ये देखें, बारिश हुई है, ये थोड़ी थोड़ी सी हुई, इतनी ज़्यादा बारिश नहीं हुई। ये देखें, तो मैंने सोचा चलो इस ठंडे माहौल में एक वीडियो बना दी थे, एक अच्छी सी, ताकि अपने कस्टमर्स, जितने भी मेरे कस्टमर्स हैं और जितने भी हमारे देखने वाले और चाहने वाले लोग हैं, उनको ज़रा लाहौर का बताया जाए। ठीक है, अगर कोई लाहौर से देख रहा है तो फिर तो उसको पता होगा, अगर कोई कहीं और से देख रहा है, आउट ऑफ सिटी से देख रहा है, तो उसको शायद ना पता हो। बट मुझे तो इतना पता है कि लाहौर में बारिश हो रही है, तो और तो कहीं नहीं हो रही। तो अभी मैं छत पे जाता हूँ, देखते हैं क्या करते हैं प्रोसेस। छत के ऊपर जाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारी छत की सीढ़ी भी ना बड़ी अजीब सी है, बस क्या करें,